अगले 7 दिन तेज बारिश और तूफान का खतरा। नमस्कार, आप देख रहे हैं डिजिटल इंडिया। देश भर में मानसून ने पकड़ ली है रफ्तार। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने अगले कुछ दिनों के लिए तेज बारिश और तूफानी हवाओं का अलर्ट जारी किया है। दक्षिण पश्चिम मानसून अब तेजी से उत्तर की ओर बढ़ रहा है। 7 जून तक यह महाराष्ट्र, ओडिशा, झारखंड, पश्चिम बंगाल और असम के कुछ हिस्सों को कवर कर चुका है और अब बारी है उत्तर भारत की। 11 जून से यूपी का मौसम लेने वाला है करवट। 11 जून को पूर्वी यूपी के जिलों में हल्की से मध्यम बारिश। 12 और 13 जून को गरज चमक के साथ तेज बारिश का अनुमान।